नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक मल्टीपल यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके सामने सैमसंग का CRT टीवी है। अब मैं टीवी को ऑन करके आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसका प्रॉब्लम वर्टिकल सेक्शन से रिलेटिव है। देखिए, टीवी ऑन कर रहा हूँ तो ये देखिए, इसमें हॉरिजेंटल लाइन आ रहा है, करीब 10-15 लाइन। ऊपर की साइड देखिए, ये सब लाइन आ रहा है ऊपर, हॉरिजेंटल लाइन है। तो प्रॉब्लम वर्टिकल सेक्शन में रहेगा ये। तो अब मैं टीवी को ओपन करके दिखाता हूँ आपको प्रॉब्लम। तब तक के लिए वीडियो को रोकता हूँ। टीवी को ओपन कर लिया मैंने। अब बोर्ड को बाहर निकालेंगे। तो बोर्ड को बाहर निकालता हूँ मैं। इस प्रॉब्लम के लिए हम वर्टिकल सेक्शन की ओर जाएंगे। तो वर्टिकल सेक्शन देखिए, ये वर्टिकल सेक्शन है और वर्टिकल सेक्शन का वो IC दिख रहा है, 78040 का IC लगा रहेगा। ठीक IC के पास देखिए वो कैपेसिटर लगा है, कपलिंग के लिए लगा रहेगा। पिन नंबर 1 पिन नंबर 6 के लिए, कपलिंग के लिए। तो इसको चेंज करते हैं हम। वो कैपेसिटर 100 माइक्रोफैराड 35 वोल्ट या 50 वोल्ट या 63 वोल्ट रहेगा। तो उसको बाहर निकालते हैं हम। तो ये देखिए, निकाल दिया मैंने। ये 100 माइक्रोफैराड का है और 50 वोल्ट का है। तो इसको सबसे पहले हम चेंज करते हैं। इसको चेंज करते हैं पहले। इसके जगह पे हम दूसरा नया कैपेसिटर लगाएंगे। तो देखिए, मेरे पास एक नया कैपेसिटर है, ये 100 माइक्रोफैराड का है, 63 वोल्ट का। इसको हम उसके जगह पे लगाएंगे। तो देखिए, मैंने लगा दिया है। कैपेसिटर के लेग को कट करेंगे। कैपेसिटर लगाते समय प्लस माइनस का ध्यान जरूर दें। तो कट कर दिया मैंने। अब इसको जैसे को सीधा करेंगे। देखिए, मैंने वो कैपेसिटर लगा दिया उसकी जगह पे। तो मैंने वो पुराना कैपेसिटर निकाल के सेम माइक्रोफैराड का एक नया कैपेसिटर लगा दिया है। वोल्टेज ज़्यादा है, चलेगा, 63 वोल्ट है, चलेगा। अब मैं टीवी को ऑन करता हूँ और देखता हूँ कि मेरा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मैं टीवी के पिक्चर को देखता हूँ, डिस्प्ले के लाइन गिरा गया कि नहीं में। तो आप देख सकते हैं लाइन चली गई है, वो लाइन चली गई है। तो कैपेसिटर मैंने चेंज कर दिया, लाइन चली गई। ऐसा फॉल्ट दोस्तों ज़्यादा कैपेसिटर के ही रहता है। कैपेसिटर चेंज करने पे हो जाता है। कभी कभी वर्टिकल सेक्शन के पास 2-3 कैपेसिटर लगते हैं किसी किसी टीवी में। तो सब चेंज करके देखिए, आपका वो प्रॉब्लम पक्का सॉल्व हो जाएगा। अगर नहीं सॉल्व होगा तो IC को चेंज कर दीजिए, 100% सॉल्व हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों।